अहमदाबाद से लंदन के लिए उड़ान भरने वाले अनुभवी पायलट्स ने विमान को सफलता से टेक ऑफ कराया। सब कुछ सामान्य था। टेक ऑफ भी पूरी तरह शांत और सटीक रहा, मगर उड़ान भरने के लगभग 30 सेकंड बाद अचानक विमान की गति धीमी पड़ गई और उसने लिफ्ट खो दी, जिससे वह तेजी से नीचे गिरने लगा। पायलट्स ने तुरंत इमरजेंसी सिग्नल भेजा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। विमान सीधे एक रिहायशी क्षेत्र में स्थित डॉक्टर्स हॉस्टल पर जा गिरा। चूंकि फ्यूल टैंक पूरी तरह भरा हुआ था, इसलिए टक्कर के साथ ही एक जबरदस्त धमाका हुआ। इस भीषण हादसे में सैकड़ों निर्दोष यात्रियों और स्थानीय लोगों की जान कुछ ही क्षणों में चली गई। फिर भी आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया